बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। शहबाज़ आईटी एकेडमी की तरफ से मोहम्मद शहबाज़ आपकी खिदमत में हाजिर है। काइन मास्टर वीडियो एडिटिंग कंप्लीट कोर्स की इस क्लास के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियोस के अंदर जो आपकी साउंड होती है, वॉइस क्वालिटी होती है, उसको किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं और किस तरह से उसको एक अट्रैक्टिव लुक दे सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे एक वीडियो अपलोड की हुई है, छोटा सा क्लिप है। पहले मैं इसकी आपको ओरिजिनल वॉइस सुना देता हूँ, उसके बाद हम इसके अंदर एडिटिंग करेंगे और उसके बाद इसका जो आउटपुट होगा वो भी आपको सुना दूंगा। तो देखिए, पहले आप इसकी ओरिजिनल साउंड सुन लें। अगर आप अपनी ऑडियोज़ में से शोर या नॉइज़ को ख़त्म करना चाहते हैं तो मोबाइल की सबसे जो बेस्ट एप्लीकेशन है वो है लेक्सिस ऑडियो एडिटर। आपने ये देखिए, ये इसका ओरिजिनल साउंड है। अब मैं इसके अंदर कुछ हम एडिटिंग करेंगे। एडिटिंग हमने क्या क्या करनी है वो चीज़ें आप देख लें, कुछ ज़्यादा नहीं है, 2-3 चीज़ें आपने एडजस्ट करनी पड़ती हैं अपनी ऑडियोज़ के वीडियो के अंदर, ताकि आपकी जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाए। तो आपने क्या करना है, इस लेयर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से देखें जो फर्स्ट काम आपने करना है, यहाँ मिक्सर है, आपने इस मिक्सर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से इसको जो ऑटो वॉल्यूम है इसको आपने इनेबल कर देना है। उसके बाद ये 2 चीज़ें आपने नहीं छेड़नी, ना इसको छेड़ना है। उसके बाद जो ये वाला ऑप्शन है, इसको अपने वॉल्यूम जो कम है तो देखें इसको आपने 200% पे कर देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे बाहर आना है। अब आप इसकी वॉइस सुने ज़रा, इसमें वॉइस जो है वो थोड़ी सी लाउड होगी, तेज़ हो गई होगी। अगर आप अपनी ऑडियोज़ में से शोर या नॉइस देखें, थोड़ी सी आवाज़ तेज़ होगी। अब हमने इसके अंदर इफेक्ट्स लगाने हैं, तो आपने दोबारा ऑडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आप जो है वो नीचे आएंगे और नीचे आपको 2 ऑप्शन मिल जाएंगे। एक देखिए ये है EQ का, तो आपने EQ में जाना है और EQ के अंदर ये आपके पास बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं। आपने इनको 1 बाय 1 खुद ट्राई करना है, कौन सा आपके लिए अच्छा लगता है। जो मैं अपनी वीडियोस के लिए रखता हूँ, मैं रखता हूँ FM का, AM रेडियो का। मैं इसको अप्लाई करता हूँ। अगर आप अपनी ऑडियोज़ में से शोर या नॉइज़ को ख़त्म करना नॉर्मल देखें। अगर आप अपनी ऑडियोज़ में से शोर या नॉइज़ को ख़त्म करना, तो ये इफ़ेक्ट है AM का। मैं दोबारा जाता हूँ यहाँ पे और EQ में जाने के बाद ये AM का इफ़ेक्ट है। अब आप चाहें तो और भी इफ़ेक्ट्स अप्लाई कर सकते हैं अपनी वीडियोस के ऊपर, जैसे ये देखें। अगर आप अपनी ऑडियोज़ में से शोर या नॉइज़ को ख़त्म करना चाहते हैं तो मोबाइल को रखता हूँ अपनी वीडियोस के लिए। अगर आप अपनी ऑडियोज़ बैक करता हूँ तो देखिए, आपने क्या करना है, EQ में से जो AM का इफेक्ट है अपनी वीडियोस के लिए वो रखना है। मैं वो रखता हूँ क्योंकि मुझे वो ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी जो दूसरे कोई बहुत ज़्यादा फटा हुआ है, कोई बहुत ज़्यादा दबा हुआ है, तो मुझे वो सही नहीं लगता। आप 1 बाय 1 सबको चेक कर सकते हैं, जहाँ पे आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है आप वो रख सकते हैं। जो सेकंड ऑप्शन है वो है रिवर्ब का। आपने रिवर्ब के ऊपर क्लिक करना है और रिवर्ब के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं। ये देखिए, ये वाला है। अगर आप अपनी ऑडियोज़ में से शोर या, तो इस तरह मुख्तलिफ ऑप्शन है। तो मैंने क्या करना है, जो मैं अपनी वीडियोस के लिए रखता हूँ मैं आपको वो बताया। तो मैं रखता हूँ स्टूडियो का। रिवर्ब में से मैं अपनी वीडियोस के लिए स्टूडियो का इफेक्ट रखता हूँ और EQ में से मैं AM रेडियो का इफेक्ट रखता हूँ और वहाँ से मिक्सर से जाके वॉइस को चेंज कर देता हूँ। अब मैं यहाँ से जो है वो स्टूडियो कर देता हूँ। अगर मैं बैक आता हूँ, अब मैं इसका आपको साउंड सुना देता हूँ। अगर आप अपनी ऑडियोज़ में से शोर या नॉइज़ को ख़त्म करना चाहते हैं तो मोबाइल के अंदर सबसे जो बेस्ट एप्लीकेशन है वो है लेक्सिस ऑडियो एडिटर। तो देखिए, बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया इसकी वॉइस के अंदर। इसकी वॉइस इंप्रूव भी हो गई है और जो इसके अंदर जो एक खलासा था वो पूरा हो गया और एक वॉइस जो है थोड़ी सी क्वालिटी उसकी निखर के आ गई है। तो इस तरह से आप अपनी वीडियोस की जो वॉइस होती है उनको एडिट कर सकते हैं काइन मास्टर के अंदर और उसको थोड़ा सा अट्रैक्टिव बना सकते हैं और इम्प्रूव कर सकते हैं उसकी क्वालिटी को। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।